में दर्द है? हाँ। अच्छा, और गट्टों में भी दर्द है? गट्टों में, इनमें यहाँ पर हाँ एडी में दर्द है। सूजन तो नहीं आती? सूजन हल्का फुल्का कभी कभी आता है, ज्यादा मेहनत हो जाता है ना। अच्छा अच्छा जैसे पैर ऊपर चढ़ने पर या हेड नीचे ऊपर अच्छा अच्छा। ये भी है इनमें? हाँ, इसमें भी कंधे है। वगैरह में बता देते तब? ये तो कंधे में है, ऐसा हाथ करते हैं दर्द करता है, बिल्कुल चल भी नहीं पा रहा था, इतना दर्द था। लेटरिन करने के लिए बैठना मुश्किल हो अच्छा गया। अच्छा अच्छा। अभी भी दर्द है, हाथ उठता है। अभी दर्द है? दर्द किस जगह है? ये काल में। अच्छा, यहाँ भी होता है क्या इस जगह? इधर दर्द नहीं है, इधर नहीं है? अभी ये होता है दर्द। अच्छा, ये झुकने से जब काम करते हैं ना, हाँ हाँ हाँ। तो पूरा कमर धर लेकर लगता है, सीधा नहीं हो पाएंगे। अच्छा, गर्दन वर्दन में कोई दर्द? गर्दन में जब काम करते हैं जब दर्द है। अच्छा, ये जो सभी जोड़ों में दर्द है आपको? हाँ, सभी गर्दन में दर्द है। ठीक है, हो जाओगे ठीक। आई सांस लो, छोड़ो, बस बस, अब मत लेना। ढीली रखो गर्दन, ढीली, सांस लेके छोड़ो, बस। चटकी है, यहाँ पे गर्दन घुमा के देखो, सही बढ़िया। यहाँ पर ये झुक के देखो, आपको ये दर्द ठीक है, बढ़िया हो गया। अब कुछ कहना चाहोगे? अभी तो फिलहाल हमारे जैसे जितना भी देख रहे हैं, इससे जिसको भी परेशानी आके एक बार जरूर मिले। अरे धन्यवाद। आप अब ठीक हो पहले से? बढ़िया है? कोई इंजेक्शन दवाई तो नहीं दी हमने आपको? बढ़िया है, चलो ठीक है भैया।